friction with the treatment today we are learning about. तो आज हमें drying needle कैसे use करनी है, उसको patient पे कैसे apply करना है, और उसका safety protocol as it is a invasive technique. It's a micro invasive technique. You are going to use a micro fine needle. Yeah, that's a micro fine needle, almost the size of your hair. The thickness of needle is almost the size of your hair, 0.25 mm. So there are different kind of needles, different kind of techniques today we are going to use. So we'll go with the basic. So whenever we treat someone, we have two things to remember. First one is the structural method, in which we go through the structure, the bony part, and the second, the soft tissue. Whenever we going to treat the person, we have to go through these two things. तो जब भी हमें पेशेंट ट्रीट करने को मिलेगा, उसमें हमें पेशेंट का फर्स्ट ऑफ ऑल जो बोनी पार्ट है उसे ट्रीट करना है, सेकेंड ऑफ ऑल द सॉफ्ट टिश्यू, आपका मसल, लिगामेंट, टेंडन, ये सब कुछ. सो मोर ओवर मेकिंग इट मोर बोरिंग इन थ्योरी, विल प्रोसीड फॉर द प्रैक्टिकल फर्स्ट, अ लिटिल बिट ऑफ द प्रैक्टिकल. शुभम, यस, या सो यू विल बी गेटिंग अ बॉक्स ऑफ निडल. सो विल get a little bit of the knowledge about the needle. What is the needle? How can we use? So as I told you, it's a various dry needling. So this is basically your dry needle going to work over the delta fibers. We have different mechanoreceptors in our muscles. So I will just separate them in alpha, beta, and most of the time our alpha fibers got stimulated. And then we use the higher frequency or higher threshold modalities that are going to hamper your beta cells. But whenever we use this needle and we go deep inside the muscle, that will act directly at your delta fibers, and those fibers help in reciting or making the pain gate. So most of the story revolve around two things. First of all, your pain gate, and second, the blood supply. Whenever you go for any therapy, so first of the thing, as the COVID is there, we all know the importance of the hygiene. We have to maintain the hygiene first, and second, the handling of the needle. As this needle, we have the needle hai, sterilized hai. Sterilized, we all know we have to use the sterilized portion at every patient, from the couch. We have to sanitize the couch, we have to sanitize the patient first, and then this needle is already sterilized. So take out one pallet. So first we will go with the handling. Handling se shuru karenge ki needle ko kaise handle kiya jaye. So in the needle pallet you have a plastic paper ending, right? So just grab the needle from down and remove the paper pellet, and another side remove the plastic pellet. अभी तक आपको needle को बाहर नहीं निकालना, needle को आपको grab करके ही रखना है, right? Because from the other end आपकी जो needle है वो insert होने वाली है muscle में, so that area would be sterilized. Just take out the needle and within few seconds you have to place it at the place where you want to drop the needle. आपको 2 से 3 सेकंड का समय मिलेगा, आपको उसको निकालना है और उस एरिया पे प्लेस कर देना है, राइट? सो आप प्लेस कर लीजिए फोरआर्म पर, राइट? सो ये आपका फर्स्ट प्रोसीजर है. सेकंड, हाउ टू हैंडल द नीडल इन फर्दर स्टेजेस. सेकंड स्टेज, हाउ टू ड्रॉप द नीडल इन द मसल. सो वी हैव अ वाइट कलर पैलेट हियर, राइट? So everyone has seen the white pallet that is holding the needle. So use your other hand and remove pallet and needle just almost half a inch. As like this is your pallet and the needle collective, and we have to आपको remove करना है half of the inch pallet को, tube से पूरा नहीं निकालना अभी. Okay, आपका needle कुछ यूं दिखेगा. और जो निडल का पार्ट है, एक्चुअल निडल का जो सिल्वर पार्ट है जो आपकी बॉडी में एंटर करने वाला है, वो ट्यूब से बाहर नहीं आएगा.
बिकॉज वी हैव टू मेंटेन द स्टेरिलिटी राइट. तो अब आप पैरेट को ड्रॉप कर सकते हैं और आपको निडल को थोड़ा सा टेंट करना है बिकॉज समटाइम ड्यूरिंग पेल्पेशन आपको कभी ट्रिगर पॉइंट्स नहीं मिलते तो आपको थोड़ी देर के लिए इसे ड्रॉप करके या होल्ड करके रखना पड़ सकता है. तो आप इसको टिल्ट कर लीजिए. दीज आर बेसिक टेक्निक, थोड़ी बोरिंग होती है बट करना जरूरी है एज यू आर डूइंग द एथिकल फिजियोथेरेपी प्रैक्टिस. नॉन एथिकल तो पूरे इंडिया में होती है बट व्हेनेवर यू गो फॉर एनी गुड चांस आपको इन एथिक्स की नीड पड़ेगी राइट. सो जस्ट टिल्ट योर निडल हाफ ऑफ द विड्थ एंड प्लेस द ट्यूब ओवर योर फोरआर्म एंड मेक अ डिप्रेशन. आप निडल को फोरआर्म पे रखिए और एक थोड़ा सा डिप्रेशन बनाइए. नर्व भी रहे हमारे यहाँ पे, नर्व पे लगता डैमेज है. ओके एंड टैप द निडल इन सिंगल टैप. यू हैव टू ड्रॉप द निडल ऑलमोस्ट 0.25 इंच इन योर मसल. जस्ट गो विद अ सिंगल टैप राइट एंड योर निडल विल बी 90 डिग्री. This will be the basic procedure for settling of the needle. Lay down the skin, make a depression and taps at once. Your needle will reside exact 90 degrees. Yeah, start doing. You will go with the practical. But before the practical, you have to needle ko handle karna. Somewhat similar with our trigger points or the tender points. Aapka tennis elbow. मोस्ट कॉमन कंडीशन आपका जो ट्रिगर बनता है मैकेलिस में और ईसीआर में वो सिमिलर है आपके एक्यूपंचर पॉइंट्स. देयर इज वन कॉल्ड लार्ज इंटेस्टाइन फोर्थ मेरिडियन. योर लार्ज इंटेस्टाइन मेरिडियन अकॉर्डिंग टू चाइनीज मेडिसिन स्टार्ट्स फ्रॉम द फर्स्ट फिंगर एंड गोज टू योर शोल्डर. सो वी हैव थ्री पॉइंट्स. फर्स्ट ऑफ ऑल एट योर एंटीरियर डेल्टॉइड, सेकेंड एट योर ईसीआर ट्रिगर पॉइंट एंड थर्ड वन which is not particular a tender or a trigger point. Just go with the surface rubbing and press over there and you will get a throbbing pain. Throbbing pain. Have you got the pain? Throbbing pain under the skin. So na ye koi trigger point hai na ye koi tender point hai properly. That's a tendon particularly going from the thumb but still it is under the skin. High irritable pain spot. So, क्या है कि these are meridians, those are different from the anatomical representation of the needle. So, our main focus is right needle from the prescription of the biomechanics and the anatomy. Because जो हमारा base है, हमें उसी से ही शुरू करना है. So, as it is the invasive method, we are using the solidified filament needle. Filament means it's a straight strand. We are using next. Directly we have to hit the needle in the trigger point. आपको नोट्स मिल जाएंगे सॉफ्ट कॉपी में, आपको सभी स्ट्रक्चर्स की इमेज मिल जाएगी कैसे आपको निडल को हिट करना है सरफेस विद रिगार्डिंग विद द शेप ऑफ द मसल ऑल्सो एंड टुडे विल प्रैक्टिकल ऑल्सो विद दैट थिंग राइट. सो फर्स्ट वी हैव टू टेक केयर ऑफ टू थिंग्स. विद द निडल वी हैव टू ब्रेक द पेन गेट साइकिल. व्हेनेवर वी गो फॉर एनी थेरेपी these two things are very common. If you go for electrotherapy, exercise therapy, osteopathy, PRT, PRTMR, increase in blood supply. Am I right? Yes sir. या पेंडिकेशन है सब जगह. तो जो हमारी स्टोरी रिवॉल्व है वो हमारी ब्लड सप्लाई के ऊपर है पहली. So whenever you hit the needle, you will find there is some red color appear near the needle spot. Whenever, most of the times you will get whenever you hit the needle. In the muscle, you will get a round colored surface, means that is increasing the blood supply. And second, the pain gate. We are hitting the delta fibers of the muscle. Okay? If I talk about the mechanoreceptors, those are Pacini fibers. We are hitting the Pacini fibers which reside near your trigger point or the hyper irritable spot. Hyper irritable spot or trigger point. सबके लिए कॉमन है. बेसिक लोकेशन आपका ट्रपीज है, सबसे बेसिक और सबसे आसानी से मिलने वाला और हर पेशेंट में मिलने वाला. सेकेंड थिंग, द ट्रिगर पॉइंट इज एमिटिंग पेन और नॉट.
आप यहाँ पे बैठे हैं, आपको सर्विकल पेन या फिजिस में कोई पेन नहीं है, बट व्हेनेवर यू फील विल फील अ हाई हाई पेन, राइट? सो दैट्स अ डिफरेंट थिंग. हेलो. ओके, सेकंड थिंग, वी हैव द फेशिया. फेशिया इज द लेयर व्हिच कम्स बिटवीन योर मसल्स. So if there are two muscles gliding, or the two fibers of the muscle gliding, the fascia is in between. The fascia is helping us to maintain the mobility of the muscle. So whenever the patient goes through a loading period, loading means the muscle is getting load. The person is not maintaining the ergonomic posture or the appropriate posture. जब आपका patient posture को follow नहीं कर रहा, ट्रॉमा है किसी भी तरीके से, तो उस चीज में फेशिया, जो आपका फेशिया है वो श्रिंक होना शुरू हो जाता है. फेशिया की जो ओरिएंटेशन है वो क्रॉस लिंक्स है. दीज क्रॉस लिंक्स हेल्प द मसल टू ग्लाइड. सो व्हेनेवर द मसल गॉट टायर्ड और ओवरलोड, और द पर्सन इज ओवर यूजिंग द मसल, देन दोज क्रॉस लिंक्स गॉट श्रिंक एंड सेटल्स अप इन द स्ट्रेट लिंक. वो जो क्रॉस लिंक्स है वो खत्म हो जाते हैं, और स्ट्रेट लिंक्स में आपकी मसल मोबाइल नहीं रहती, आपकी मसल मूव नहीं कर पाती. ओके, सो दिस वाज द बेसिक अबाउट द फेशिया. हाफ ऑफ द मस्कुलर अटैचमेंट ऑफ द बॉडी आर द फेशिया, राइट? सेकंड, द फेशिया श्रिंक स्लोली ओवर द टाइम बिकॉज ऑफ द ओवरलोड, ओवर यूज ऑफ द मसल, और बाय द ट्रॉमा. इट कैन बी एक्सटर्नल और कैन बी इंटरनल, राइट? नेक्स्ट, वार्म इंक्रीज द कोलेजन. So whenever we hit a trigger point, there will be a inflammatory process, and that inflamed surface emits heat, right? So that heat your fascia also. The next one, our fascia respond to a very light force. So that very light force will be created by your needle. Your needle will create that force which will emit your fascia or release your fascia. People are talking about like pain while hitting the needle. So that pain is emitted by a property of our body or the soft tissue called tensegrity. Tensegrity में क्या रहता है? जब भी हम body को कोई external sources stimulus provide करते हैं, the response of our body called tensegrity, that can be pain, that can be a electrical stimulation like electricity like response in our body. Whenever you hit the trigger point, there will be two representations. The first one, the patient is feeling the pain. Second, the patient will feel a electric current like stimulation, right? So these two things were there. Always, whenever you hit the patient with the needle, these were the basic things you will get with the patient, right? So, myofascial trigger points, we all know two trigger points we have, the active and the latent. Active means the one which is emitting the pain. The latent, which we have, which is not emitting the pain, but still it is there. You can press over the trapezius and you will feel the pain. Right? That's a tender point. That's not a particular trigger point. वो आपका tender point है, but when we overuse the muscle, at that time the trigger point can be activated. Load की वजह से, overuse की वजह से, वो similar reasons हैं जिनकी वजह से आपका जो है latent trigger point, active trigger point बन सकता है. Supramind और BC double A from the external source, they are getting less injured. Why? Because these two substances maintain your metabolism and make your recovery fast. Whenever you go for the flexion of the muscle, whenever you work for the muscle, जब भी हम मसल से काम करते हैं, उस टाइम पे आपकी मसल में माइक्रो टीयर्स रहते हैं. सो माइक्रो टीयर्स को भरने के लिए या ओवरकम करने के लिए हमारी बॉडी में एमिनो एसिड्स और ग्लूटामिक एसिड रहता है. सो व्हेनेवर इज समवन वर्किंग वेरी हाई, बहुत ही ज्यादा प्रैक्टिस चल रही है या बहुत ही हाई सेशन है, उस टाइम पर ये सब्सटेंस जो बॉडी में है बिकॉज ऑफ द एडवर्स मेटाबॉलिक फैक्टर्स बहुत कम रह जाते हैं. बिकॉज हमारी बॉडी की लिमिट है, लिमिट्स हैं, उन लिमिट्स को हम क्रॉस नहीं कर सकते.
Like if a glass has a 100 ml of the capacity, we can't fill it with the even 1 ml extra, right? So if your body is capable of producing 1 gram of amino acid, तो उससे ज्यादा अगर हमें required है तो हमें external source से ही लेना पड़ेगा. ऐसे बहुत सारे supplements हैं, at least जो dope में या mixing में फंसते हैं, वो बस अपनी परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए टेस्टोस्टेरोन यूज करते हैं या अलग तरीके के जो टेस्टोस्टेरोन को बूस्ट करते हैं ऐसे सप्लीमेंट यूज करते हैं. सो दोज आर डिफरेंट एंड दीज सप्लीमेंट्स आर डिफरेंट. स्टेरॉइड्स आपकी अलग कैटेगरी है बिकॉज स्टेरॉइड्स के साथ अगर आपके पास प्रॉपरली कोई सपोर्टमेंट है आप उससे पहला क्वेश्चन यही पूछेंगे आर यू ऑन स्टेरॉइड्स और नॉट. बिकॉज इफ दे आर ऑन स्टेरॉइड्स देयर मेटाबॉलिज्म विल बी वेरी हाई और उस हाई मेटाबॉलिज्म के साथ आपको अपने ट्रीटमेंट का एक्सटेंड डाउन करना पड़ेगा अदरवाइज मसल कैन बी मोर इंजर्ड. ओके तो बहुत सी ऐसी चीजें हैं, प्रैक्टिकल करते रहेंगे उसके साथ आप आते रहेंगे. जो भी क्वेश्चन अराइज हो आप नोट डाउन करें, विल टेक अ सेपरेट सेशन फॉर द क्वेश्चन, राइट? सो देयर आर सम साइकोलॉजिकल स्ट्रेस स्टेट्स, डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट ट्रॉमा, पल्पेशन ऑफ द ट्रिगर पॉइंट. व्हेनेवर यू ओवर पल्पेट अ ट्रिगर पॉइंट can convert from latent to active, right? Psychological stress state, सबसे best example आपकी trapezius. Most of the people जो stress लेते हैं उनकी trapezius and then जो आप condition कहते हैं migraine. Migraine is not particular a condition that's a patent pain type. आपकी trapezius के trigger point active होने की वजह से जो उसका radiation है वो आपका neck से लेकर टेम्पोरा रीजन पर आता है जिससे वो हाफ ऑफ द हेड एमिट करता है. सो वो चीज आपकी साइकोलॉजिकली स्ट्रेस स्टेट है, उसमें आप साइकोलॉजिकली अपने आप को स्ट्रेस करके अपने लेटेंट ट्रिगर पॉइंट्स को एक्टिव में कन्वर्ट कर रहे हैं. दैट कैन बी अ रीजन, डिफरेंट रीजंस है. बैक पेन, फ्यू पेशेंट्स सफर फ्रॉम ओबीएस, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर आप कह सकते हैं, उसकी वजह से भी बहुत से इश्यूज क्रिएट होते हैं. आपके जो लेटेंट ट्रिगर पॉइंट है वो एक्टिव में कन्वर्ट हो जाते हैं, राइट? सो बहुत सारी ऐसी स्टेट्स हैं. आईबीएस, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम, आईबीएस की वजह से बहुत से पेशेंट्स को लो बैक पेन भी एक्सपीरियंस करना पड़ता है बिकॉज आपका डायग्राम प्रॉपर वर्क नहीं करता, ब्रीथिंग हैम्पर होती है, ब्रीथिंग हैम्पर होने की वजह से आपके एब्डोमिनस वीक रहती है. एब्डोमिनस वीक होगी तो आप बैक पेन होने के चांसेस मोस्ट ऑफ द कैसे ठीक किया जाए. फर्स्ट ऑफ ऑल द फर्स्ट मेथड फाउंडेड बाय ट्रेवल एंड सिमोन्स, ये आपकी एक लौती बुक है जो ट्रिगर पॉइंट्स को बहुत ही ज्यादा इलैबोरेटली बताती है. तो उसमें सबसे पहला था ट्रिगर पॉइंट इंजेक्शन. यू कैन इंजेक्ट ग्लूकोज और मैनिटोल सॉल्यूशन इन द ट्रिगर पॉइंट. सेकंड द मस्कुलर स्ट्रेचेस, मस्कुलर स्ट्रेचेस से भी आप ट्रिगर पॉइंट्स को ट्रीट कर सकते हैं जो आपका प्रॉपर नाम है एक्टिव रिलीज टेक्निक. नेक्स्ट वी हैव द ट्रिगर पॉइंट रिलीज एंड द डीप स्ट्रोक्स और मसाज. ये तरीके हैं मसल्स को ठीक करने के या ट्रिगर पॉइंट्स को क्योर करने के. बट आप मेजर काम करने वाले हैं ट्रिगर पॉइंट इंजेक्शन का ही पार्ट है. ट्रिगर पॉइंट नीडलिंग, वी आर यूजिंग नीडल इंस्टेड ऑफ ट्रिगर पॉइंट्स फॉर नीटिंग द डेल्टा फाइबर. कॉन्ट्रा इंडिकेशन द मोस्ट इंपॉर्टेंट इन द कॉन्ट्रा इंडिकेशन बिकॉज फाइन पेपर्स आने वाले टाइम में आपको नीड रहेगी. जितना आप डेवलप स्टेज में जाएंगे आपको कंसेंट फॉर्म का नीड रहेगा. तो आपको कॉन्ट्रा इंडिकेशन प्रॉपरली जो आप प्रैक्टिस करते हैं वो आपको जस्टिफाई करने पड़ेंगे. सो सिमिलर लैक ऑफ द साइड कंसेंट फॉर्म, जैसे इन्वेसिव टेक्निक है व्हेनेवर वी गो फॉर द सर्जरी उस टाइम पे भी कंसेंट फॉर्म साइन करवाया जाता है. सिमिलरली इसके लिए भी आपको कंसेंट फॉर्म की नीड होगी. नेक्स्ट एग्जिस्टिंग इन्फेक्शन, सो व्हेनेवर यू आर इंसर्टिंग द नीडल नर्व्स को आप नेग्लेक्ट कीजिए. जो आपका मेन है वो आपकी स्किन कंडीशन है. स्किन मस्ट बी क्लियर, हेयर्स नहीं होने चाहिए, बोल्स नहीं होने चाहिए, किसी तरीके का स्किन इन्फेक्शन नहीं होना चाहिए और ओपन वाउंड नहीं होना चाहिए.
जब भी आप नेल को इंसर्ट करेंगे आप बाउल के ऊपर डायरेक्ट नेडल को इंसर्ट नहीं कर सकते, या किसी पिंपल के ऊपर या बोल के ऊपर या डायरेक्ट अगर हेयर्स है बहुत ही ज्यादा तो आप उन पे भी नहीं कर सकते बिकॉज दोज हेयर्स कैन क्रिएट इन्फेक्शन, राइट। नेक्स्ट, अनेबल टू फॉलो द इंस्ट्रक्शन, अगर आपका पेशेंट आपके इंस्ट्रक्शन फॉलो नहीं करता सो यू कांट गो फॉर द सेशन, राइट। डेंजर्स विच आई वाज टोल्डिंग अबाउट, जो बेसिक नीडल्स के साथ रहते हैं, आपका एचआईवी एड्स है, न्यूमोथोरिक्स है, आपका पेरिकार्डियाइटिस है, इंजरीज विद द नीडल्स, ब्रोकन नीडल्स, नीडल का टूट जाना, ओके। एंड द नेक्स्ट, स्टक नीडल्स, सर्जन्स के साथ बहुत होता है, कभी आपको सुनने में घड़ी रह गई अब्डोमेन में, तो ऐसी चीजें हैं, तो नीडल के साथ भी सेम है, टूटेगी नहीं अगर आप प्रॉपरली यूज करेंगे। That's why we have offered you a 0.25 mm needle. इसके टूटने के चांस almost 0.001% है, because बहुत ही short needle है, easily insertable and easily removable. जितने आप बड़ी needle के लिए जाएंगे, उतने टूटने के चांस ज़्यादा रहेंगे. So, go with the basic, go with the conditions. इन conditions से हमें बचना है. Pneumothorax है, pericardium है. Ultimately, dangerous में नहीं आते. अगर आपने by chance प्लूरल कैविटी या पेरिकार्डियम को हिट कर दिया, फर्स्ट ऑफ ऑल आप बेसिक नीडल के साथ जा रहे हैं तो उतना डरने की बात नहीं है। अगर पेशेंट बहुत ज्यादा लीन है तो आपको थोड़ा कंसर्न होने की जरूरत है, आपको नीडल का एंगल प्रॉपर मेंटेन करना होगा। यू कांट गो ओवर द चेस्ट कैविटी विद 90 डिग्री इंसर्शन। आप पेरिकार्डियम में जा सकते हैं अपर लिम में लोअर लिम में, बट थोरैक्स रीजन में आप डायरेक्ट 90 डिग्री इंसर्शन के लिए नहीं जा सकते। एब्डोमेन पे भी नहीं जा सकते बिकॉज ऑर्गन्स हैं, बैक पे भी नहीं जा सकते क्योंकि वहां से भी कुछ ऑर्गन्स आपके इजीली एक्सेसिबल हैं, ओके। सो बाय चांस इफ एनीवन हिट्स द प्लूरल कैविटी, अब हिट कर दिया, अब क्या करें, पेशेंट इज फीलिंग डिस्कम्फर्ट, सो आपका सबसे पहला जो रोल रहेगा इमीडिएटली आपको निडल को रिमूव करना है, बाय हैंड नहीं करना, कपिंग रहता है, कपिंग टेक्निक रहता है, कपिंग टेक्निक को आपको उस निडल के ऊपर अप्लाई करना है। जैसे ही आपका मसल जो है बिकॉज आपने प्लूरल कैविटी को हिट किया है, दैट विल क्रिएट अ माइक्रो शॉक लाइक कंडीशन बिकॉज एक वाइटल ऑर्गन है, अगर आप किसी भी तरीके से किसी वाइटल ऑर्गन को हिट करते हैं आवर बॉडी स्टार्ट श्रिंकिंग, बॉडी श्रिंक करने लगती है, मसल टाइट हो जाती है, तो आपको सबसे पहले उस जगह पे कप को अप्लाई करना है, कब से वो एरिया थोड़ा लूज होगा देन आपको निडल रिमूव करनी है। सेकंड सेफ्टी प्रोसीजर, व्हेनेवर यू विल हिट द प्लूरा बाय मिस्टेक, जब भी आप निडल को रिमूव करेंगे वो प्लूरा ऑटोमेटिकली बिकॉज फ्लूइड फिल्ड कैविटी है, वो फ्लूइड की विस्कोसिटी बहुत ही ज्यादा है, तो विस्कोसिटी ऑटोमेटिकली उस एयर गैप को फिल कर लेता है, ओके। सो दीज आर द बेसिक सेफ्टी प्रोसीजर्स You have to follow. आपका नीडल में इनसे ज्यादा दिक्कत नहीं हो सकती। नर्व, बाय चांस इफ यू हिट द नर्व, राइट, सो नर्व के साथ क्या इशू है, ब्लड वेसल को अगर आप हिट करते हैं मैक्सिमम टू मैक्सिमम एक ड्रॉप ऑफ ब्लड आपका निकलेगा, दैट्स नॉट अ कंसर्न, एक ड्रॉप कुछ नहीं होता। सेकेंड थिंग नर्व के बारे में, प्रॉपरली नर्व को जब आप नर्व के पास नीडल को लेकर जाते हैं, नर्व हैज अ कैरेक्टर ऑफ मोबिलिटी, आपने स्टैटिक नर्व की मोबिलाइजेशन पढ़ी है, आपकी अलग अलग नर्व्स की मोबिलाइजेशन है, ये मोबिलाइजेशन कैरेक्टर कुछ परसेंट में नर्व्स के पास है, कुछ परसेंट में हमें डालना पड़ता है बाय डिफरेंट काइंड ऑफ स्ट्रेचिंग। सो व्हेनेवर वी हिट द एरिया एंड इफ एनी नर्व्स रिसाइडिंग देयर, That will automatically move itself. तो आपको डरने की कोई नीड नहीं है, जब भी आप नर्व को हिट करने लगेंगे नर्व अपने आप ही अपना प्लेस चेंज कर लेगी, बिकॉज जब आप क्रॉस सेक्शन में देखेंगे, if I cut the thigh with the cross section, you will see there is an empty space over there. थोड़ा सा empty space है, अगर आप नर्व को हिट करने जाएंगे तो नर्व शफल कर लेंगे। नर्व को हिट करना आसान नहीं है, you can hit the trigger point easily. ट्रिगर पॉइंट भी इसलिए क्योंकि दैट्स अ हाफ मस्कुलर एंड हाफ नर्व जंक्शन, बिकॉज मसल्स के अंदर जो आपकी नर्व की जंक्शन है, न्यूरोमस्कुलर जंक्शन, आप प्रॉपरली उसको हिट करते हैं, दैट हैज अ हाफ मस्कुलर एंड हाफ न्यूरल, ओके।
न्यूरोमस्कुलर जंक्शन। सो मसल्स को उस रीजन पे हम हिट कर सकते हैं, उसमें आपको सिर्फ एक पिच रिस्पॉन्स मिलेगा, बट व्हेनेवर यू हिट अ प्रॉपर नर्व इट विल स्टार्ट रेगुलेटिंग द पेन और द नमनेस। ओके, व्हेनेवर द नर्व गॉट एंट्रैप्ड, नर्व एंट्रैपमेंट के बहुत से केसेस आते हैं सर्विकल में और लो बैक में। सो जब भी रहता है तो आपकी नर्व एंट्रैप रहती है बैक में, तो दो आपके साइंस रहते हैं, देयर विल बी द पेन रेडिएशन एंड सेकंड वन द नमनेस। सो व्हेनेवर यू हिट द नर्व एंड द पेशेंट इज आस्किंग लाइक I am feeling numbness over direct radiating pain. Then आपको थोड़ा concern होने की need है, because due to tight muscular structure, आप compartment syndrome basic. जब आप compartment syndrome में needle करेंगे, that's the exception for the needling. When you hit the compartment, because उस compartment में space नहीं है, muscles ने उस area को grab कर रखा है, so you have the more chances to hit the nerve. Otherwise आप nerve को easily hit नहीं कर सकते. These are the basic dangers or the safety procedures which you can follow in your practice. Types of needle. The first one, the superficial, which you have done, and then we have the deep, when you insert the needle hole in the muscle, differentiated by these two things, superficial and the deep. And then we have the manubrium. How to hit the needle after inserting the needle in the muscle? Yeah, take out one needle again. Junction, the muscle creates a twitch response, or we call it the local twitch response, brisk transient contraction, which is involuntary in action. So you can't control, it's a brisk transient, immediate, sudden action. So that is the key element. If you go with the old school techniques of dry needling, this was the base of the dry needling. Both fellows इसी के ऊपर dry needling को चला रहे थे, but fascia has introduced, facial distortion method has been introduced, so dry needling का level थोड़ा update हो चुका है, but this is the basic level, so we'll follow that dry needling method with the trigger point twitch response. Editing next we have it's a complete week involving first step of breaking the pain gate cycle. इससे आपका पेन गेट कैसे टूटेगा, सबसे बड़ा क्वेश्चन। सो व्हेनेवर यू हिट अ न्यूरोमस्कुलर जंक्शन, देयर विल बी अ ट्विच रिस्पांस, एंड सिमिलरली लाइक अ पंप, योर मसल स्टार्ट कोलैप्सिंग, एंड दैट कोलैप्सिंग हेल्प्स और इंडिकेट्स द माइंड टू सेंड द ब्लड ओवर द सर्फेस। वहां पे आपका ब्लड सेंड करने को मैसेज भेजता है, बिकॉज दिस प्रोसीजर आई टोल्ड यू इज इनवेसिव। यह आपका एक माइक्रो ट्रॉमा क्रिएट करता है उस रीजन में, एंड वी ऑल नो अबाउट द हीलिंग, हीलिंग प्रोसेस जो हमारी बॉडी का सबसे मेजर प्रोसेस है, उस हीलिंग के थ्रू हमारी बॉडी खुद को ही क्योर करती है। इट्स अ सेल्फ क्योरिंग मेथड, राइट? सो दिस वाज अबाउट द ट्विच रिस्पांस। नेक्स्ट इज द टेक्निक व्हिच वी हैव फॉलो, वी हैव इंसर्टेड द नीडल, वी हैव मेड द डिप्रेशन, वी हैव इंसर्टेड, वी हैव गो फॉर द मैनुवर आल्सो इन द स्लाइड, वो सेम प्रोसीजर है जो अभी हमने फॉलो किया है निडल के साथ, राइट? क्लीन फील्ड टेक्निक, क्लीन फील्ड टेक्निक मींस हाउ टू मेंटेन द हाइजीन एट द सरफेस व्हिच यू आर ट्रीटिंग, राइट? सो फर्स्ट ट्रीटमेंट रूम मस्ट बी क्लियर, डर्ट फ्री, वेंटिलेशन प्रॉपर होना चाहिए। इफ द वेंटिलेशन इज नॉट प्रॉपर, आपके पेशेंट को और ज्यादा दिक्कत हो सकती है विद द निडल, बिकॉज निडल का फियर भी है और फर्स्ट टाइम करा रहा है। सो वेन एवर आई गो विद द निडल फॉर फीमेल्स मोस्टली, सो मैं उनको निडल नहीं दिखाता, मैं उस निडल को ऑटोमेटिकली अपने हाथ में ग्रैब करके इंसर्ट कर देता हूँ, बिकॉज अगर मैंने निडल दिखा दी तो निडल का फियर भी है और उसके बाद वो कोऑपरेट नहीं करते, वो कोऑपरेट नहीं करता पेशेंट बिल्कुल भी। ओके, सो फेल भी है बहुत ऑफ द टाइम, और रेस्लर्स रेस्लर्स कभी कॉपरेट नहीं करते निडल के साथ, तो बिल्कुल भी नहीं, तो ये दिक्कत रहती है। टेबल कवर्ड विद अ स्टेराइल टॉवल, सेकंड थर्ड वन द एडिक्वेट लाइट एंड वेंटिलेशन, एंड देन योर क्लीन हैंड ग्लव्स, थर्मो प्रोटेक्टिव लेयरिंग, सैनिटाइजर यू हैव टू यूज, एवरी हाइजीन मेथड विच यू कैन प्रैक्टिस यू हैव टू फॉलो फॉर ड्राई नीडिंग, फॉर ड्राई नीडिंग एज वेल एज
every practice, if you are going for electrotherapy, exercise therapy, these days you have to be very strict because COVID चल रहा है और latent COVID cases भी आ चुके हैं. Those patients who are not getting any response or the symptom of the COVID but still they have the COVID issue. So how will infection be? I told you the skin must be clear. वहाँ पे कोई wound, pimple, mole या किसी भी तरीके के हेयर्स वगैरह आकर हैं बहुत ही ज्यादा है, आपको डिगर पॉइंट पर ट्रीट नहीं करने दे रहे, तब आपको उस एरिया को क्लियर करना पड़ेगा. पेशेंट आपका लाइंग सिटिंग, आपका प्रोन में, सुपाइन में, सिटिंग में और लाइंग में, साइड लाइन में आप उसको दे सकते हैं अकॉर्डिंग टू द कंफर्टेबल के आपका पेशेंट किस कंडीशन में कंफर्टेबल है. लाइक फॉर पोस्टीरियर डेल्टॉइड, इट्स द पोस्टीरियर पार्ट, सो वी कैन go with sitting as well as the prone line. For different muscle you can follow different sides. So needling for the pelvic floor, in module 4 we are following the needling for the pelvis. So for that condition we have to follow the lithotomic position, right? Next, the pain during the treatment. So if you are not maintaining the depression with your plastic tube which you have, so that time you can feel the pain. That's why I told you, मैंने आपको तभी शुरू में बताया था, आपको plastic tube से depression create करना है, तभी आपको benefit मिलेगा. Injection needle has wider. These needles are very small than your injection needles. Your injection needle is 0.65 × 0.25. So where is the length? 6.5 is the diameter. But for this needle, the diameter and both are same. That's why this is called 0.25 × 2.5. जो आपका diameter रहता है needle का वो same रहता है but length vary करती है. For face, we are using 0.13, almost half than this. 0.40, 50, 75, 80, 100, almost this much big. And then 125 for fascia. That is properly for the fascia 0.25 × 0.125. Although that is this much big needle we are using for stimulating the fascia deep inside the muscle. Okay, so this was the basic curing part. Post treatment procedure. So whenever we hit the muscle, aapko passive stretchings. Post needling, you have to go for passive stretchings, you have to go for cryotherapy or the heat therapy. You can follow all these things in your procedure. These were very basic. You can choose at your own, but basic to aapka rahega muscular stretches. In 60 seconds to few minutes, jo aapka duration rahega treatment ka, 60 seconds is the minimum and maximum you can go for 5 to 6 minutes. मैक्सिमम 6 मिनट्स आप जा सकते हैं. पेशेंट हैज इमीडिएट इफेक्ट इन द पेन रिलीफ, आपको इमीडिएट पेन रिलीफ मिलेगा, बट इफ यू वांट द गुड रिजल्ट्स यू हैव टू वेट फॉर 24 आवर्स जिसमें आपकी मसल का हीलिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाए. एवरी मसल रिक्वायर्स एट लीस्ट मिनिमम 24 आवर्स पोस्ट नीडलिंग एज दिस इज अ माइक्रो ट्रॉमा, सो वी कैन एक्सपेक्ट 24 आवर टाइम फॉर द रिजल्ट. Next, patient feel drowsy or disoriented. As you are using multiple needles and your patient is empty stomach, the blood has not proper sugar or the glucose. So at that time your patient can be faint because you are emptying a lot of blood in the muscles. So streams mein glucose वैसे ही short है, इस वजह से आपका patient faint भी हो सकता है. Similar in massage also. When you go for a patient deep stroke massage, empty stomach, this condition can also come. So इसके लिए अगर आपका patient faint हो चुका है, because most of the time I'm feeling this, facing this condition, athletes अपना steroid cycle नहीं बताते, किसी को भी नहीं बताते, बहुत ही ज़्यादा competition है, तो कोई भी अपना steroid cycle reveal नहीं करता, तो उस वजह से faint होने के chances बहुत ज़्यादा है, so there is one emergency procedure also. तो प्रैक्टिकल शुरू करने से पहले हम उस इमरजेंसी प्रोसीजर को भी समझेंगे. ट्रीटिंग फेल, आपका ट्रीटमेंट फेल क्यों हो रहा है? इफ द पेशेंट हैज अ वेरी स्लो मेटाबॉलिज्म, आपके पेशेंट का मेटाबॉलिज्म बहुत ज्यादा स्लो है, उसकी वजह से कुछ नीडल ओनली टू द बैक,
आपने ट्रिगर पॉइंट को हिट नहीं किया, आपने बस मसल में इंसर्ट किया और निकाल दिया, तो इफेक्ट मिलेगा बट उतना नहीं मिलेगा। यू कैन से द ट्रीटमेंट कैन बी फेल। इनएडिक्वेट स्ट्रेच, आपने पोर स्ट्रेचेस में ज्यादा एफर्ट नहीं लगाया। लैक ऑफ अर्गोनॉमिक एडवाइस, पेशेंट इज नॉट फॉलोइंग द अर्गोनॉमिक एडवाइसेस। सो ये कुछ रीजंस हैं जिनकी वजह से आपका ट्रीटमेंट फेल हो सकता है। सो यू हैव टू कीप ऑल दीज थिंग्स इन द माइंड। ट्रिगर पॉइंट्स, their referential pain pattern, these all things will help you to treat, because aap major trigger point ko act kar lenge but aapko trigger point ko samajhna bhi hai ki uski pain radiation kaise emit hoti hai, us emission ko aapko dhyan mein rakhna hai, tab aapko gradually guess karna hai which trigger point you are going to follow, right? So we are forwarding for the practical session. First we have the shoulder. शोल्डर में हम डेल्टॉइड करेंगे, सबसे बेसिक मसल। यू कैन प्रोसीड फॉर द प्रैक्टिकल बैक एंड दिस।